अरे कहना क्या चाहते हो? तो गाइस अभी अज़ानें ख़त्म हो चुकी हैं और 1 मिनट आपने मेरे चैनल को ना लाइक किया है, ना सब्सक्राइब किया है, ना फॉलो किया है, ना कमेंट किया है। जल्दी से कर दे। 1 मिनट लगता है मामा किचन में ना कुछ बना रही है। चलो हम ना जाकर देखते हैं। ये देखिए गाइस, ये इसने तो अपने खिलौने पे खाड़ के रखे होते हैं। कभी मैं सेट करती हूँ, कभी पापा, कभी मामा। हमारी ये रूटीन है पूरी। तो होप आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है। चलो हम मामा से ना जाकर पूछते हैं। मामा क्या बना रही हैं? पापा के लिए चाय, उसके बाद पॉपकॉर्न। वो पॉपकॉर्न बनाएंगी। गाइस मेरी जो मम्मा है ना, वो ना आज पॉपकॉर्न बनाने लगी हैं। तो हम आपको पॉपकॉर्न की रेसिपी दिखाएंगे। आपने भी वो कमेंट करके बताना है कि आपने भी मतलब कि दूसरों के साथ शेयर करना है और बताएगा बना कर कि कैसा बना है। जब तक मम्मा चाय बनानी है, हम तो अपनी बातें कर लेते हैं मीठी मीठी सी। तो गाइस आपकी स्टडी कैसी जा रही है? लेकिन अच्छी करें, ताकि जैसे मैंने अपनी स्टडी का दिखाया था ना, पूरा आप भी दिखाएगा। ओके गाइस, मैं आपसे एक बात करनी थी कि आपको सबसे ज़्यादा खाने में क्या पसंद है? आपको मैं थ्री अराउंड 10 मिनट्स दूँगी, ठीक है? लेकिन आप एक कमेंट में बताना और मैं आपको 3 ऑप्शन दे देती हूँ: नूडल्स, बर्गर और शवारमा। चले मामा तो रेसिपी शुरू कर चुकी हैं। अब हम आपको रेसिपी दिखाते हैं। ओके, मम्मा चाय पकानी है और एक तरफ हमारे पॉपकॉर्न। गाइस मैं अपने मोहल्ले में लगी हूँ, आपसे कुछ बात नहीं। अस्सलाम वालेकुम। पापा ध्यान से नीचे ना बैठ। पापा पापा बाबा चुप करे दिखाओ ना। ये तो मेरे हैं रे। बाबा जी क्या कर रहे हो बाबा? बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो। तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया। सर पे रख के जरा ऐसे घूम कर दिखा। बाबा क्या बोल रहे थे? फिर तो बोला हेलो, आ जाओ, हाँ करो।
कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम। पॉपकॉर्न आवाज क्या नहीं आ रही। करते हैं? लेके आ रहे हैं हम। लेके आ रहे हैं, आ रहे हैं, आ रहे हैं हम। मेरी ना बॉडी चल सही है। ओके। चले बाबा, मुझे तो थोड़ा सा क्लाइम में नहीं मिलेंगे, किसी को नहीं मिलेंगे। आयो आयो। नहीं मिलेंगे। गाइस मैंने अपने हिस्से निकाल लिए। चाय अपनी कप में डालें। यम्मी। और पीछे करा दो एक बार। बाबा ना वीडियो स्टॉप कर दो। इसको पीछे करा दे। बहुत अच्छा। मैं आप इससे ले लें। अरे भैया मुझको उठाते हैं और वहाँ जाके आपसे बात करते हैं। ओके पहले पीछे करो, क्यों दीदा? गाइस अब हम यहाँ पर ही व्लॉग ख़त्म करते हैं और हम आपको मिलेंगे एक नेक्स्ट व्लॉग में एक एक्साइटिंग व्लॉग के साथ। तब तक के लिए लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना और कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलना। अल्लाह हाफ़िज़, टाटा।